हेलो फ्रेंड्स, अगर आप Realme के कोई भी डिवाइस यूज़ करते हो तो आपको पता होगा कि Realme UI अपडेट आने के बाद उसमें जो साउंड क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था। वैसे भी मैं Realme XT यूज़ कर रहा हूँ और इससे पहले मैं Micromax Canvas Express 2 यूज़ करता था और उसको मैं रूट करने के बाद Dolby इंस्टॉल यूज़ किया था और उसका जो साउंड क्वालिटी था वो मुझे बहुत ही शानदार लगा था। लेकिन इस Realme UI में मुझे बहुत ही साउंड ख़राब लगा। वैसे भी Realme XT में ऑलरेडी डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिलता था, लेकिन इसका जो इक्वलाइज़र मिलता है इसमें वो उतना इफ़ेक्टिव नहीं है, इसीलिए वो फील मुझे नहीं मिल पाता था। इसीलिए मैं बहुत ज़्यादा सर्च करने के बाद मुझे इंटरनेट से डॉल्बी एटमॉस का एक रिप्लेसमेंट मिला, लेकिन उसमें भी बहुत ज़्यादा दिक्कत था। तो चलिए मैं आपको, अगर आपका भी ऐसा कुछ प्रॉब्लम है आप साउंड क्वालिटी का, तो इस वीडियो का आप पूरा देखते रहिए, आपको परमानेंट सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको चाहिए होगा एक लैपटॉप, एक डेटा केबल और आपका मोबाइल फ़ोन, और उसके साथ चाहिए होगा एक मिनिमल एडीबी फास्टबूट सॉफ्टवेयर टूल, जिसके मदद से हम लोग जो सिस्टम का डॉल्बी एटमॉस है उसको मॉडिफाई करेंगे। तो चलिए, पहले आपको डाउनलोड करना होगा ये एडीबी फास्टबूट पोर्टेबल डॉट जीप फाइल, जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसका लिंक मिल जाएगा। आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद इसको एक्सट्रैक्ट करना है, तो उसके लिए आपको विंडर या कोई भी एक्सट्रैक्टर टूल चाहिए होगा, जो आप डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो इसको हम लोग कर लेंगे, एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। तो मैं इसको डेस्कटॉप में ही बाहर में एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये हम लोग का मिनिमम एडीबी एक्सट्रैक्टेड फाइल आ चुका है। तो इसके अंदर आपको cmd -here.exe इसको ओपन करना है। क्लिक करने से ही ओपन हो जाएगा। तो इसको ओपन करने से आपको ये कमांड प्रॉम्प्ट दिखेगा। तो कमांड प्रॉम्प्ट में ये देख रहा है, आपको एक डिफ़ॉल्ट पाथ मिल गया है। तो इसी के अंदर आपको लिखना है ए डी। तो मेरा डी बटन काम नहीं कर रहा है कीबोर्ड का, तो मैं ऑन स्क्रीन कीबोर्ड यूज़ करूँगा इसके लिए। तो चलिए इसको साइड में रख लेते हैं। तो ए डी तो ए डी बी डिवाइसेस, और उसके बाद एंटर मारना है। तो देख सकते हैं आप लोग, ऐसा कुछ आएगा, लिस्ट ऑफ अटैच डिवाइसेस। यहाँ पे नॉट रनिंग कुछ दिखा रहा है। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, डेटा केबल को लैपटॉप में कनेक्ट करके उसको मोबाइल को कनेक्ट करेंगे। इसके बाद ट्रांसफ़र फाइल मोड को सेलेक्ट करेंगे। इस पूरा प्रोसेस के लिए आपको डेवलपर ऑप्शन को ऑन होना ज़रूरी है। तो पहले, अगर आपको डेवलपर ऑप्शन ऑन नहीं है तो आप अपना मोबाइल में जाइए, सेटिंग में, अबाउट फ़ोन सेक्शन में जाके वर्जन में, और उसके बाद बिल्ड नंबर पे टैप करते रहिए। तो आपको पासवर्ड मांगेगा और पासवर्ड एंटर करने के बाद आपका डेवलपर मोड ऑन हो जाएगा। उसके बाद आपको यूएसबी डिबगिंग मोड ऑन करना है डेवलपर मोड ऑप्शन में जाके। तो एडिशनल सेटिंग में जाइए और डेवलपर मोड ऑप्शन ऑन होने के बाद आपको यहाँ पे जो यूएसबी डिबगिंग मोड है इसको ऑन कर देना है। तो ऑन करने के बाद आपको फिर से उसी को टाइप करना है। तो देखिए, डेमन स्टार्टेड सक्सेसफुली, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, डेमन स्टार्टेड सक्सेसफुली, और उसके साथ एक डिवाइस भी आ चुका है। तो यही हम लोग का डिवाइस। उसके बाद हम लोग यहाँ पे टाइप करेंगे ए डी बी इंस्टॉल। उसके बाद इंस्टॉल लिखने के बाद पैकेज नेम, मतलब हम लोग का जो डॉल्बी एटमॉस इंस्टॉल करेंगे, एक्सटर्नल डॉल्बी एटमॉस, तो उसका लिंक, उसका पैकेज नेम देना है। तो इसके लिए आप जो एक्सट्रैक्टेड फाइल है उसी में जाइए और डॉल्बी एटमॉस दिख रहा है, इसका जो नेम है, इसका नेम, पूरा नेम कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद फिर से आ जाइए कॉमन फॉर्म में, और उसको पेस्ट करने के लिए जस्ट राइट की एंटर कीजिए। कंट्रोल भी मारने से भी हो जाएगा। तो इसको फिर उसके बाद एंटर मार दीजिए। एंटर मारने के बाद थोड़ा सा टाइम लेगा, तो थोड़ा सा वेट करते हैं। देखिए, सक्सेस से लिखा हुआ आ गया है, मतलब हम लोग का जो डॉल्बी एटमॉस है वो इंस्टॉल हो चुका है। तो चलिए देखते हैं ये दिख रहा है कि नहीं। तो मेरा तो अभी तक दिखा नहीं है। अगर आप लोग का भी ऐसा प्रॉब्लम होता है तो आप लोग एक्सटर्नली इसको, वो जो फाइल दिखा है मैंने, उसको आप लोग मोबाइल में ट्रांसफ़र करके भी इंस्टॉल कर सकते हो।
चलिए फिर से इसको बाद में फिर से एक बार कोशिश करेंगे। तो उसके पहले जो हम लोग का काम है, तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि ऑलरेडी रियलमी में एक डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट आता है, और वो आपको मिलता है यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन में जाके डॉल्बी एटमॉस, और उसी में डॉल्बी एटमॉस, लेकिन ये सिर्फ हेडफोन में ही काम करता है, और उसके अंदर बस यही तीन चार ऑप्शंस रहता है। और उसके बाद जो इक्वलाइज़र भी आता है वो उतना अच्छा नहीं होता, इफेक्टिव नहीं है, इसीलिए। और ये जो हम लोग डॉल्बी एटमॉस इंस्टॉल करने जा रहे हैं उसमें बहुत ज़्यादा कस्टमाइज और इफेक्टिव होता है। तो इसके लिए हम लोग इसी को बंद करने का कोशिश करेंगे, क्योंकि ये अगर बंद हो जाएगा तो हम लोग का जो फाइल रहेगा वो अच्छे से काम कर पाएगा, नहीं तो आपका जो इक्वलाइज़र आप बार बार सेट करेंगे वो बार बार रीसेट हो जाएगा। तो चलिए इसको बंद करने के लिए, ताकि इंटरफेरेंस ना हो उसके साथ, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे टाइप करेंगे ADB सेल, उसके बाद एंटर मारेंगे। फिर अब ऐसा कुछ आएगा RMX 1921। ये क्योंकि मैं Realme XT यूज़ कर रहा है इसलिए RMX 1921 दिख रहा है। अगर आप जो मोबाइल यूज़ कर रहे हैं आपका सॉफ्टवेयर वर्जन वैसा ही कुछ दिखाएगा। RMX 1921 Realme XT का जो वेरिएंट है उसका मॉडल नंबर है, तो सॉफ्टवेयर का मॉडल नंबर है। तो चलिए इसके बाद हम लोग को टाइप करना है PM डिसेबल यूज़र, और DISABLE डिसेबल हाइफन यूज़र, उसके बाद पेज देके डबल हाइफन फिर से यूज़र एंड 0, उसके बाद लिखना है com.oppo.multimedia .dolby, उसके बाद एंटर मारना है। तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं न्यू स्टेट डिसेबल्ड यूज़र्स, सो इसका मतलब आपका जो है वो डिसेबल हो चुका है। तो चलिए एक बार देख लेते हैं। फिर से जाएंगे साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग में, डॉल्बी देख पा रहे हैं। तो अभी आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे जो डॉल्बी एटमॉस है वहाँ पे कुछ नहीं आ रहा है, तो ऐसा ही ये रहेगा। उसके बाद आपको जो डॉल्बी एटमॉस का फाइल है मैंने दिया था उसको आप लोग को मोबाइल में ट्रांसफ़र करके इंस्टॉल कर लेना है, या फिर हम लोग फिर से यहीं पे एक बार और कोशिश करते हैं कि ये दिखता है कि नहीं। चलिए हम लोग पहले अपना मोबाइल से एग्जिट कर लेते हैं, एग्जिट, ओके। फिर से टाइप करेंगे ADB इंस्टॉल, उसके बाद पैकेज नेम Ctrl+V, देन एंटर। तो ये सक्सेस तो फिर दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पे आया कि नहीं देख लेते हैं। तो यहाँ पे मोबाइल पे तो दिख नहीं रहा है, डॉल्बी एक बार और सर्च कर लेते हैं। चलिए ये तो हो गया है, तो पहले एक बार रिस्टार्ट करके देखते हैं ये डॉल्बी एटमॉस शो कर रहा है कि नहीं। चलिए इसको कर लेते हैं रिस्टार्ट। तो अभी तक तो रिफ्लेक्ट हुआ नहीं, तो हम लोग फिर मैनुअली इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। तो मेरा पहले से ही यहाँ पे ऑलरेडी मोबाइल पे रखा हुआ है, तो आप लोग उस फाइल को जो एक्सट्रैक्ट किया हुआ फाइल था लैपटॉप में पैकेज में वहीं से डाउन इंस्टॉल कर सकते हैं, उसको मोबाइल में ट्रांसफ़र कर लीजिए और उसको इंस्टॉल कर लीजिए। यह है 1.9 MB का फाइल, इसको आप इंस्टॉल कर लीजिए। उसके बाद इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद इसको देख सकते हैं पहले से ये ऑन हो चुका है। तो भी हम लोग एक सॉन्ग चला के टेस्ट कर लेते हैं। तो उससे पहले एक काम कर लेते हैं, हम लोग का एक शॉर्टकट यहाँ पे अरेंज कर लेते हैं। तो आप लोग यहाँ पे अगर क्लिक करते हो तो आपको नीचे में एक डॉल्बी मिल जाएगा, ठीक है। तो इस डॉल्बी को ड्रैग करके शॉर्टकट में ले लीजिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 2 डॉल्बी एटमॉस दिख रहा है। ये वाला हो गया सिस्टम का जो हम लोग अभी बंद कर चुके हैं कमांड देके, और एक है यहाँ पे जो ऑन हुआ हुआ है। तो इसका मतलब यही वाला है जो हम लोग अभी इंस्टॉल किए हैं। तो इसको आप
इसको आप फिर से अंदर में डाल दें ताकि ये, और बस जो आपका वर्किंग है अभी उसी को यहीं पे शॉर्टकट पे नोटिफिकेशन पहले पे रख दें। तो चलिए हम लोग यहाँ पे जाते हैं और एक डेमो देखते हैं कि साउंड क्वालिटी कैसा हुआ है। तो इसके लिए हम लोग एक कॉपीराइट फ्री सॉन्ग चलाएंगे। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं थोड़ा उतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं मालूम हो पा रहा है क्योंकि हम लोग इसको अभी तक कस्टमाइज़ किए ही नहीं है। तो पहले हम लोग इसको कस्टमाइज़ करेंगे। तो इसके लिए चलिए हम लोग इसका जो सबसे इफ़ेक्टिव इक्वलाइजेशन है वो है कस्टम में जाइए। कस्टम में जाने के बाद आपको इसको कर लेना है कस्टमाइज इस तरह से, ठीक है। जैसे कि इसको ग्राफिक्स थोड़ा सा आप देख पा रहे हैं, थोड़ा सा इसी तरह एडजस्ट करने की कोशिश कीजिए और उसके बाद इंटेलिजेंट इक्वलाइजर उसको आप बैलेंस्ड मोड में रखिए और बैस को एनहांसर को एनेबल कर दिए। यही सबसे बेस्ट मोड है, तो आप इसी को यूज़ करें तभी अच्छा डिफरेंस आपको दिखेगा। तो चलिए फिर से हम लोग इसको देखते हैं इस बार कितना इफेक्टिव हुआ है। ये देख तो जैसे कि आप अभी देख पा रहे हैं बिना हेडफोन का भी मैं डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मुझे मिल गया है और ये साउंड भी थोड़ा सा इम्प्रूव कर रहा है। और इसका जो मेन खासियत है वो आपको एक हॉल इफेक्ट देता है और उसमें जो डॉल्बी एटमॉस एक अलग ही लेवल का बेस प्रोवाइड करता है आपका स्पीकर के लिए। जैसे आपको लग रहा है ये स्टेरियो स्पीकर है, लेकिन ये स्टेरियो स्पीकर है ही नहीं और हेडफोन में तो आपको मिलेगा ही अच्छा साउंड। तो चलिए इतना ही था आपको दिखाना। अगर आपको ये पसंद नहीं होता है और आप पहले से रिकॉर्ड करना चाहते हैं उसका भी ऑप्शन है। तो अगर आप लोग रिक्वेस्ट करते हैं तो उसका भी वीडियो मैं आपको जल्द ही बना दूँगा। तो